एमसी स्टैन का एक रैप आया था खुजामत। उस वक्त आपको किस बात की खुजली हो रही थी जो आपने ये रैप लिखा आपने? है भाई, खुजली तो नहीं हो रही थी। था एक को गजकरण था, उसके लिए बना लिया था। नहीं, बीफ चल रही थी एक के साथ में, तो उस पे लिखा था, नहीं क्या? तो खुजामत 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 खुजामत, सुना मत आएंगे जादू। मेरे थोड़े झगड़े हो गए थे एक के साथ में, तो उसकी और मेरी बीफ चल रही थी। रैप गेम में डीस चालू रहता है, रैप इंडस्ट्री में थोड़ा डीस एक दूसरे के ऊपर नहीं क्या लिखने का रहता, थोड़े झगड़े बिगड़े हो गए तो नहीं क्या कि कंपटीशन है बोले तो